नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर देवानंद प्रजापत आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। आज मैं आपको एक होम्योपैथी मेडिसिन एंटीमोनियम टार्टिकम के बारे में जानकारी देने वाला हूँ। एंटीमोनियम टार्टिकम जो कि कुछ इस प्रकार से दिखाई देती है, आप अच्छे से वॉच कर लीजिए। जो कि कुछ इस प्रकार से दिखाई देती है, मेरे पास SBL कंपनी की है। इस मेडिसिन का यूज़ आप किस कंडीशन में कर सकते हो, स्पेशली फॉर चिल्ड्रंस, बच्चों के लिए बहुत ही कारागार मेडिसिन है एंटीमोनियम टार्टिकम। बच्चों को अगर चेस्ट से घड़घड़ की आवाज़ आती है या सीटी नुमा आवाज़ आती है, उस कंडीशन में आप इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हो। बहुत ज़्यादा म्यूकस जम गया हो, कफ जम गया हो, सांस लेने में दिक्कत हो रही हो, डिफ़िकल्टी ऑफ ब्रीदिंग हो रही हो, प्रॉपर तरीके से बच्चा सांस नहीं ले पा रहा हो, घड़घड़ की आवाज़ आ रही, बहुत ज़्यादा म्यूकस चेस्ट में रहती, तो उस कंडीशन में आप एंटीमोनियम टार्टिकम का यूज़ कर सकते हो। अगर बच्चा छोटा है 2-3 महीने 4 महीने का, तो उसको 1 बूंद 1 चम्मच पानी के साथ में देना, सुबह